1 सन की आवाज कुछ ऐसी होती है। नंबर 2 मर्क्यूरी की आवाज। नंबर 3 ये है वीनस की आवाज। नंबर 4 ये है मार्स की आवाज। नंबर 5 और ये है हमारे अर्थ की आवाज। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।